तोता अपना अंडा देता है, उसके बाद उसमें से बच्चा निकलता है, उसके बाद एक लकड़हारा वहां पर आ जाता है और पेड़ को काटने लगता है, तो तोता वहां से उड़ जाता है और लकड़हारा पेड़ नीचे गिरा देता है। तभी उसका मित्र खरगोश ए जाता तभी देखा है, मेरा मित्र नीचे घायल पड़ा हुआ है, और उसे लेकर जाता है, पत्ती और दवा करता है, फिर अपने मित्र तोता के पास ले जाकर छोड़ आता है, और तोता बोलता है, मेरे मित्र बहुत बहुत शुक्रिया मेरे बच्चे को बचाने के लिए।